दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि सस्ते बजट में, कम से कम बजट में आप मोटो ब्लॉग सेटअप कैसे तैयार कर सकें। जैसे कि नए ब्लॉगर होते हैं, वो मोटो ब्लॉग स्टार्ट करना चाहते हैं तो उनके पास सेटअप नहीं रहता, अगर ना बजट रहती है, तो उनको सबसे सस्ते बजट में मोटो ब्लॉग कैसे तैयार करें वो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपको सेटअप तैयार करने के लिए चाहिए 3 चीज़ें। पहला हेलमेट, दूसरा चिन माउंट, ऐसे दिखता है। तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अमेज़ॉन से आप परचेस कर सकते हैं। और तीसरा ये मोबाइल एडेप्टर। अगर आपके पास कोई कैमरा नहीं है, गोप्रो नहीं है या कोई एक्शन कैमरा नहीं है, तो आप ये ले सकते हैं। इससे आप अपने मोबाइल में, जैसे कि आप ये है यहाँ पर, इसको ऐसे अटैच करके मोबाइल कनेक्ट करके आप वीडियो बना सकते हैं। और चौथी चीज़, आपको चाहिए माइक, जिससे आप अपना वॉइस रिकॉर्ड कर सकते हैं। माइक आप बोया का ले सकते हैं, अच्छी क्वालिटी का रहता है, वो 700-500 में मिल जाएगा। मैं इसका अमेज़ॉन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से परचेस कर सकते हैं। अच्छी क्वालिटी का माइक रहता है। तो मिनिमम आपका 2 से 3,000 बस खर्चा होगा। अगर आपके पास हेलमेट होगा तो वही मिनिमम 1,000-1,500 तक के अंदर ये सारी चीज़ आ जाएंगी। आप आराम से अपना मोटो ब्लॉग सेटअप तैयार कर सकते हैं। तो इसको तैयार कैसे करेंगे मैं आपको बता देता हूँ। इसको कैसे जोड़ेंगे, तो मैं आपको इसमें ये और इसे लगा के दिखाता हूँ कैसे लगाते हैं इसको। तो सबसे पहले हम इसको लगाएंगे ऐसे। ये लग गया ऐसे। इसके बाद ये सिंपल से इसमें जाएगा। तो इसमें आप अपने मोबाइल को लगा के आप मोटो ब्लॉगिंग स्टार्ट कर सकते हो। तो इससे कुछ क्लिप मैं आपको इस वीडियो में ऐड कर दूंगा, अब देखिए, बताना कैसे लगा व्यू। तो ऐसे ही वीडियो में लाते रहूँगा। इस चैनल में बने रहिए, मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और नए नए ब्लॉग ऐसे आते रहेंगे। तो मिलते हैं आपके नेक्स्ट ब्लॉग पे। चलिए।